तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल अजय लेगेसी पे। तो मैंने पीछे एक कंसोल बाय किया था PS2 एंड बड़ी अच्छी गेमिंग हो रही, इसमें गेम खेल रहे थे स्मैकडाउन एंड गॉड ऑफ वॉर 1-2 दोनों का एंड कर दिया मैंने 3 दिनों में ही। पर थोड़ी सी एक दिक्कत ये है कि इसमें नॉइस बहुत आ रही है, मतलब इससे आवाज़ बहुत आ रही है और ये गेम चलते चलते कहीं ना कहीं अटक जा रही है। 1 घंटे 2 घंटे का गेम अटक रही थी। तो मैंने कन्फर्म किया, भैया से पूछा क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो उन्होंने बोला कि डस्ट की प्रॉब्लम होगी, फ़ैन में डस्ट ज़्यादा होगी, तो खोल के चेक कर लो, अगर डस्ट है तो साफ सुफ करके बंद कर लेना। तो अब हम इसकी करेंगे डस्टिंग। सो इसको खोलते हैं एंड वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, कुछ नहीं करेंगे, हम सिंपल प्ले स्टेशन 2 को पलट डालेंगे। पलटने के बाद हम इसके यहाँ से ये छोटे छोटे दाने होते हैं, इनको निकाल देंगे। सो पिछले 2 छोड़ के, जहाँ पे फ्रंट में ये लोगो होता है ना, उस साइड की ये 2 छोड़ के बाकी सारे खुलेंगे एंड इनके जो पेज लगे हैं उनको हम खोल लेंगे फटाफट। स्टार पेज से आपका काम हो जाएगा। सो कंसोल की सफाई के लिए हम क्या करेंगे, अब कुछ नहीं, बस हमने खोल लिया, सीधा कर लेंगे इसको, आराम से इसे ऊपर की ओर खींचेंगे। ये देखिए, ये ऑटोमेटिकली खुल जाएगा। दैट्स इट, खुल गया है। सो वही बात जो भैया ने कहा था, डस्ट, ये देखिए पूरा डस्ट से भरा पड़ा है कंसोल हमारा। तो इसको और भी कुछ नहीं करेंगे, जितनी ही ऊपर की हीट सिंक है इसको आप उसी कपड़े से या हल्का सा एयर ब्लोअर मार के, जैसे कि हमारा हॉट गन है, ब्लो करके इसको साफ़ कर लेंगे आराम से। ज़्यादा इसको साफ़ करने की जरूरत नहीं बस, क्योंकि इसमें हमारा जो मेजरली यूज होने वाली चीज़ें हैं वो ये है और ये है, बाकी कुछ भी नहीं है। क्योंकि हम इसमें सीडी यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि इसकी सीडी सब मिलती नहीं, अवेलेबल ही नहीं है गेम की। तो कुछ नहीं करेंगे, सिंपल फैंस के ये बटन खोलेंगे 2, एक यहाँ पे, क्योंकि मेजर इशू हमारा है फ़ैन का, कि फ़ैन प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, उस वजह से गेम अटक रही है हमारी। तो बस इसको खोल लेंगे यहाँ से। 2 छोटे से पेच हैं जस्ट, और ये एक छोटी सी तार है, उसको आराम से निकालना, कहीं ये टूट गई तो आपको लेने के देने पड़ जाएंगे। बिल्कुल आराम से इसे खींचेंगे और बाहर आ जाएगी। तो ये फ़ैन हमने बाहर निकाल लिया है। कंसोल को थोड़ा सा साइड में कर लेंगे और फ़ैन में बता देते हैं कितना कचरा है। ये देखिए, जो भैया ने कहा था वही हुआ, इसमें मिट्टी ही मिट्टी है। तो इसको अच्छे से ब्रश से, टूथ ब्रश से अच्छे से साफ़ करिए। देखिए उड़ रही है ना धुआं। और ये देखिए, देखिए ये सारी डस्ट इसी के अंदर थी, जिसके कारण ये गेम को अच्छे से प्ले नहीं कर रहा था। अच्छे से साफ कर लेंगे इसको। PS2 में कुछ खराब होने वाला नहीं होता अगर आप सिर्फ फैन को साफ कर रहे हैं। बाकी आप गेम के साथ पंगे लेंगे तो उसकी गारंटी कोई नहीं लेगा। तो आराम से इसके पंखे को साफ कर लेंगे और जितनी भी डस्ट है निकाल देंगे। ये देखिए, और अब फैन को देखिए क्या स्मूथली घूम रहा है इसमें, ये देखिए। सो दोस्तों, मैं पहले ही बोल देता हूँ, PS के साथ पंगा नहीं लेना है किसी भी चीज़ कंपोनेंट्स के साथ, क्योंकि इसके नीचे बहुत सारी वायरिंग वूरिंग होती है, की हुई होती है, क्योंकि ये पेंड्राइव वाला वर्जन है। एंड सिर्फ हमने यही उतारना है और उसी के साथ पंगे लेने हैं और उसी को साफ़ करना है। और इसको साफ़ करने का इसके से अंदर से निकलता है ये मसाला। ये देखिए, इतनी मिट्टी इसके अंदर थी। ये देखिए, इस मिट्टी को साफ़ करने के लिए मैं इसको खोला है और इसी वजह से ये स्लो चल रही थी। तो अब वापस फिट कर लेते हैं इसको, मिट्टी को करते हैं साइड में, फ़ैन को वापस उसी की जगह पहले पिन लगा लेंगे। आप वायर के साथ खींच सकते हैं, लेकिन बड़े प्यार से। पिन यहाँ लगी बिल्कुल इस छुटकू से काउंटर में, तो यहाँ से इसको आराम से पिन्स को अच्छे से इसके अंदर फिट कर लें और पेचकस से लेके इसे साइड में से आराम से दबा दें। ये देखिए लग गया, वेरी नाइस। और फैन को रखें अपनी लोकेशन पे, जो इसकी लोकेशन थी पहली वाली, इसी लोकेशन फिट करें, ठीक है। और जो छुटकू से 2 पेज थे उनको वापस फिट कर लेंगे। वापस से फिट करने के बाद ये देखिए हमारा फैन फिट हो गया है। अब कुछ नहीं करेंगे, वापस इसका ढक्कन उठाएंगे जो हमने लिया हुआ है, उसको इसके ऊपर फिट कर देंगे। और एक और चीज़ ध्यान रखना अपने ऑन ऑफ बटन का, इसी के थ्रू इसको आराम से एडजस्ट करके बंद करके
जैसे ही आपको बंद हो जाए, ये हमारा फिट हो गया ऊपर, ये देखिए। तो अपना ऑन ऑफ का रीसेट का बटन दबा के देख लें और ये वाला बटन चेक कर लें कि वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, फिर इसको बंद कर दें। क्योंकि हमेशा क्या होता है, हमारे यहीं पे बटन गलत लग जाते हैं और हमें फिर दिक्कत आती है। तो बस जो पेचेस हैं वो अपनी अपनी जगह पे एक एक डालते रहें, उसको बंद कर देंगे, कस देंगे। सिंपल। पेच है उस पर ज़्यादा फोर्स अप्लाई ना करें, बस नॉर्मली जेंटली इसको गोल गोल घुमा दें बस। जो दो हमने साइड के पैर उतारे थे वो पैरों पे लगा देंगे ऐसे, ये देखिए, वेरी नाइस। और बाकी जो चार ये हमने यहाँ से उतारे थे उन चारों को उनकी जगह पे ऐसे फिट कर लेंगे। दैट्स इट। सो ये हमारी PS2 का फ़ैन हो गया साफ, जिसमें से इतना मिट्टी निकली है। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज क्लीनिंग की वीडियो PS2 के फ़ैन की। वेरी इजी, वेरी सिंपल, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। PS2 में भी अगर आपकी गेम अटकती है, चलते चलते बहुत ज़्यादा नॉइज़ करती है, आवाज़ कर रही है, या गेम चलते चलते टों पे अटक जाती है, तो कुछ ना करें, बस PS2 को खोलें, फ़ैन निकालें, साफ़ करें, वापस लगा दें, आपकी गेम की सारी प्रॉब्लम्स हल हो जाएगी। कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सो तब तक के लिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए लव यू ऑल, टेक केयर, बाय बाय।